गाइस ये है पाव भाजी और राम लड्डू का काउंटर। और आइए इसको एंजॉय कीजिए। पाव भाजी है, इसमें राम लड्डू हैं और भी स्नैक्स हैं काफ़ी सारे। जैसलमेर का है ये काउंटर। अभी आ गया है रोल्स का काउंटर। वेज और नॉन वेज सारे रोल्स हैं यहाँ पे, बहुत बढ़िया लग रहे हैं दिखने में। तो ये टोटल आपका देसी स्नैक्स, टिक्की, भल्ले, पापड़ी, चाट, गोलगप्पे, आपको सब कुछ मिलेगा इस काउंटर पे। और केटरिंग फैक्ट्री के नाम से काउंटर है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। अब ये आइए, हम यहाँ आ गए हैं। ये है कबाब, वेज और नॉन वेज विद रुमाली रोटी। रुमाली रोटी के साथ आपको वेज कबाब और नॉन वेज कबाब, लखनवी कबाब हैं, दिखने में बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। लोग एंजॉय भी बहुत कर रहे हैं। गाइस बहुत बढ़िया इवेंट चल रही है और यहाँ पे हर तरीके की डिशेज़ हैं, इंडियन, चाइनीज़, कॉन्टिनेंटल, इटालियन। और इंडियंस में इतनी वैरायटी है, आप यहाँ पे आप काउंट भी नहीं कर सकते कितनी वैरायटी है। और चाइनीज़ भी है, कॉन्टिनेंटल भी है, इटालियन भी है और स्पेनिश डिशेस भी हैं। और डेजर्ट्स में भी बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ हैं। ऑलमोस्ट इन्होंने सब कुछ ही कवर किया हुआ है, बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पे फूड भी बहुत बढ़िया है, क्वालिटी भी उसकी बहुत बढ़िया है। और एंटरटेनमेंट के लिए बैंड्स भी बहुत आए हुए हैं आज, और हम आपको आगे आगे दिखाते रहेंगे, एंजॉय करते रहेंगे। ये अब हम आ गए हैं किड जोन, बच्चों का जोन है। बच्चों के लिए ये पूरा बनाया गया है खेलने के लिए, छोटे बच्चों के लिए अरेंजमेंट कर रखे हैं उनके खेलने के लिए पूरा। और जो क्रिकेट लवर्स हैं उनके लिए भी यहाँ पे बहुत कुछ है, ये देखिए। दीज आर क्रिकेट प्रैक्टिस नेट्स with bowling machine. कथा है हमारी, हमारी कथा है, कथा है पुरानी जो सबको पता है। सुनो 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 रे भैया, सुनो रे बहना, सुनो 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 सुनो। कथा है हमारी जो सबको पता है, लेकिन सच तो ये है कि ये कथा अब हमारे लिए कथा नहीं रही। हम सब देखते हैं, सुनते हैं, इग्नोर कर देते हैं, जानते हैं, समझते हैं, महसूस नहीं करते, रिएक्ट नहीं करते, बोलते तक नहीं है। आखिर क्यों? लड़की देखी मुँह से सीटी बजे हाथ से ताली, लड़की देखी मुँह से सीटी बजे हाथ से ताली। I love my दोपहरे आले आले मैं खिलाड़ी। ये आगे फ़िश का काउंटर है, यहाँ पे फ़िश की सारी डिशेस अवेलेबल हैं। ये थोड़ा आगे चलते हैं, ये आगे आपका साउथ इंडियन काउंटर, साउथ इंडियन डिशेज़ हैं यहाँ पे, हर तरीके की साउथ इंडियन डिशेज़ हैं। और भी बहुत सारे काउंटर्स हैं यहाँ पे। लोग यहाँ पे हर तरीके के लोग, हर एज के लोग यहाँ पे आए हुए हैं, अपनी फैमिलीज़ के साथ भी आए हुए हैं, कपल्स की एंट्री और एंटरटेनमेंट का भी यहाँ पे पूरा इंतज़ाम किया गया है लोगों के लिए हर तरीके से। डीजे हैं और ये ढोल भी हैं और भी बहुत सारे रिसोर्सेज हैं।
और ये देखिए आगे भी बहुत सारे काउंटर्स हैं जिसमें लोग एंजॉय कर रहे हैं, एक्सप्लोर कर रहे हैं इस इवेंट को बहुत अच्छे से। और एटमॉस्फेयर बहुत ही ज़बरदस्त है। और यहाँ पे आगे ये देखिए, यहाँ पे लिकर और बियर का भी पूरा इंतज़ाम है। गाइस ये है पबजी काउंटर। यहाँ पे इन्होंने एक इवेंट रखा हुआ है, जो लोग पबजी गेम खेल रहे हैं और जो ये गेम जीतेंगे उनके लिए सरप्राइज़ गिफ्ट्स हैं, प्राइजेज़ हैं। यहाँ पे बहुत लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं इस काउंटर में भी। और आगे एक मैं आप ये और भी काउंटर्स हैं, ये देखिए थोड़ा सा इन्होंने आगे, ये थोड़ा प्लेइंग जोन है, यहाँ पे गेम्स हैं बच्चों के लिए। और ये है कैंडीज़, बहुत सारी कैंडीज़ की वैरायटी है यहाँ पे और बहुत ही रिजनेबल प्राइसेस पे कैंडीज़ मिल रही हैं। बच्चे बहुत इंटरेस्ट लेके इस काउंटर को एंजॉय कर रहे हैं। हर तरीके की कैंडीज़ यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो फ्रेंड्स अब हम दोबारा आ गए अपने शोले के काउंटर पे और बहुत ज़बरदस्त हमें भूख लग रही है और हम यहीं से सोच रहे हैं अपना ऑर्डर देने के लिए। और अभी भाई ने ऑर्डर दे दिया है, अब इसने तंदूरी अफ़गानी चाप का ऑर्डर दिया है। तो भाई ये आ गई हमारी डिश जो है अफ़गानी चाप। दिखने में तो बहुत बढ़िया लग रही है और साथ में सिरिंज में इन्होंने बटर दिया है। चलो टेस्ट करते हैं इसको। वैसे मैं ये आपको लेकर आया हूँ ये डेजर्ट काउंटर पे। बहुत ही बढ़िया काउंटर लग रहा है, लोग यहाँ पे बहुत आ रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। उनके डेजर्ट बहुत ही ज़बरदस्त लग रहे हैं, बहुत वैरायटी है। ये देखिए इनकी ये प्राइस लिस्ट है और वैरायटी भी यहाँ सब लिखी हुई है। वैरायटी बहुत ज़्यादा रखी हुई है इन्होंने डेजर्ट की और फ्लेवर्स बहुत ज़्यादा रखे हुए हैं इन्होंने। लोग एंजॉय कर रहे हैं, उनको अच्छा लग रहा है, यहाँ पे टेस्ट भी अच्छा लग रहा है और उनकी क्वालिटी भी अच्छी लग रही है डेजर्ट्स की। तो इसलिए मैं यहाँ पे आया हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए कि किस क्वालिटी के और किस तरीके के डेजर्ट्स ये दे रहे हैं। गाइस ये एक और बारबेक्यू काउंटर है, बहुत ही बढ़िया काउंटर लग रहा है मुझे देखने में भी और लोग भी काफ़ी आ रहे हैं इस काउंटर पे। तो इसलिए मुझे भी लगा आपको दिखाना चाहिए इस काउंटर पे क्या डिफरेंट है। बारबेक्यू की डिशेस हैं, वेज और नॉन वेज दोनों हैं। एक बाइक के साथ साइड कार में इन्होंने बारबेक्यू अपना बनाया हुआ है, दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है और डिशेस भी अच्छी लग रही हैं, इसलिए आप एंजॉय कीजिए इसको। तो गाइस ये है फूड फेस्टिवल, ये इनका हेल्प डेस्क है और यहाँ पे ऑलमोस्ट ऑल ओवर इंडिया से हर जगह से कैटरर्स आए हुए हैं, उन्होंने अपने स्टॉल्स यहाँ लगाए हुए हैं और बहुत अच्छा लग रहा है हमारे को यहाँ पे घूम के। अब शाम होने वाली है और अब जो माहौल जो है ना वो और बढ़िया होता जा रहा है यहाँ पे धीरे धीरे। ठंड भी बढ़ती जा रही है और माहौल भी अच्छा होता जा रहा है क्योंकि शाम के जो यहाँ के इवेंट्स हैं वो टोटली म्यूज़िकल इवेंट्स हैं। ये भी एक इवेंट चल रहा है, बहुत छोटे छोटे इवेंट्स बहुत चल रहे हैं यहाँ पे आसपास। और शाम के जो इवेंट्स हैं वो अभी मैं आपको डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा कि कौन कौन यहाँ पे परफॉर्मेंस देने वाला है और हम अपनी आगे वीडियोस में वो परफॉर्मेंसेस आपको दिखाएंगे। बहुत ही बढ़िया सरप्राइज़ है, आपको अच्छा लगेगा, आप एंजॉय करेंगे उन चीज़ों को देख के। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हम आगे आपको इसी फूड कोर्ट के बारे में बताते रहेंगे।